गाइस, कैसे हैं आप सब। मैं हूं तृप्ति और इस वीडियो में हम लोग स्लाइम से खेलेंगे, बैरल को स्लाइम से। मैं और एयान, मेरा छोटा भाई, आज इसके साथ खेलेंगे। और ये स्लाइम को मैंने आज ही खरीदा और मैं काफ़ी एक्साइटेड थी इसे खेलने के लिए। तो चलिए अब इसे खेलते हैं। मैं पहले इसे खोल देती हूँ। ये खुल गया है। एयान, इसे ज़रा निकालो तो प्लेट पे। यहाँ निकालो। यार, ये एकदम ब्लू सा और ब्लू कलर का है। एयान भी करो। एयान को ये थोड़ा सा ज्यादा अच्छा लगा है, लगता है मेरे से। कितना इक्की कोल्ड है ये। बहुत इक्की है और मेरा हाथ को ये पूरा गंदा कर दिया है। एकदम प्रेस किए और ये एकदम इक्की हो गया। बयान खेलेगा। बयान तो इसका रोटी बना देगा। दीदी तो क्या ब्लू इसका डिब्बा थोड़ा बहुत कोई लग रहा है बैरल का बॉम्ब रखा हुआ है। कॉशन या टूटी गुई। दीदी गुई का घर थी। दीदी आई गुई का छोड़ा दी है। अच्छा, तुम उसको वापस बना लो। देखो ऐसे गोल घुमाओ और बनाओ। आई होप गाइस आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए और प्लीज सब्सक्राइब करें। थैंक यू। बाय। अगले दिन नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।